अभी आप सोच रहे होंगे कि ये आदमी इस बिल्डिंग में दूध क्यों डाल रहा है। दरअसल ये दूध नहीं बल्कि एक स्पेशल केमिकल है, एंटी थर्माइट सोल्यूशन, जिसे बिल्डिंग पूरी बनने से पहले वर्कर्स पानी से मिलाकर घर के फाउंडेशन में छोटे छोटे छेद बनाकर अंदर इंजेक्ट करते हैं। लेकिन इतनी मेहनत क्यों? देखिए, दीमक यानी थर्माइट चुपचाप लकड़ी, फर्नीचर और बिल्डिंग के ढांचे को अंदर ही अंदर खा जाती है और बिल्डिंग को कमजोर बना देते हैं। यही वजह है कि ये सोल्यूशन एक शील्ड बना देता है, जिससे टर्माइट सालों तक अंदर घुस ही नहीं पाते। और अगर इसे ना लगाया जाए तो बाद में मरम्मत और नुकसान की कॉस्ट लाखों तक जा सकती है। ये वीडियो उन लोगों को शेयर करिए जो या तो नया घर बना रहे हैं या बनाने वाले हैं।